नमस्कार दोस्तों, नेचुरल मेडिसिन इंडिया में आपका स्वागत है। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर मेरा सपोर्ट करें। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं एक आयुर्वेदिक औषधि कंटेली कफ सिरप के बारे में, जिसे महर्षि बद्री कंपनी के द्वारा बनाया गया है। यह एक आयुर्वेदिक औषधि है। अब मैं बताऊंगा यह किन रोगों में काम आती है, कौन कौन व्यक्ति इसे ले सकता है और इसमें कौन कौन सी आयुर्वेदिक औषधियों का मिश्रण है। इसमें जो आयुर्वेदिक औषधियां हैं वह सबकी सब एक प्राकृतिक आयुर्वेदिक हैं। इसमें जो मिश्रण है वह कंटकारी, अड़ूसा, यष्टि, पुष्करा, तुलसी पत्र, वन फसा, पीपली और इसमें टंकण भस्म और सूक्ष्मेला और पुदीना इत्यादि से मिलकर इस दवा को बनाया गया है। इस दवा का उपयोग अब मैं बताता हूं किन रोगों में होता है। यह एक कफ सिरप का प्रयोग करती है, क्योंकि अगर जो व्यक्ति एलोपैथिक सिरप नहीं ले सकते कफ खांसी के लिए, उनके लिए यह कंटेली कफ सिरप एक रामबाण औषधि है। यह एक पूरी आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी औषधि है। कंटेली कफ सिरप सूखी और बलगम युक्त दोनों प्रकार की खांसियों में लाभ प्रदान करती है। सर्दी जुकाम होने पर यह लाभ देती है। अगर किसी को कफ की वजह से सांस लेने में परेशानी हो रही हो, उसमें यह लाभ प्रदान करती है। जीर्ण काश तथा एलर्जिक विकारों में प्रयोग में करके यह लाभ देती है। कुल मिलाकर यह आपकी सर्दी जुकाम, खांसी, फेफड़ों में कफ जमा हो गया है, बार बार खांसी आ रही है, कफ युक्त खांसी आ रही है, सूखी खांसी आ रही है, उसमें यह रामबाण औषधि आपको लाभ प्रदान करेगी। इसका नाम कंटेली कफ सिरप है और इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं वह सब आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी के हैं। बहुत ज्यादा सीने में कफ जम गया है, गला खराश हो गई है, बार बार छींक आ रही है, जुखाम हो रहा है, चैन नहीं पड़ रहा खांसते खांसते, उल्टी आ रही है खांसते खांसते, बहुत ज्यादा आप एलोपैथिक दवा यूज कर चुके हो, आपकी खांसी जा नहीं रही है, आपको बार बार रात में नींद से उठना पड़ रहा है खांसी की वजह से, आपका सर्दी जुकाम निकल के नहीं दे रहा है, आपको एलर्जी के कारण खांसी हो रही है, आपको बार बार बुखार आ रहा है, सर्दी आपके जम गई है, सर्दी निकल नहीं रही है, उन सब परेशानियों में आप इस कंटेली कफ सिरप का उपयोग कर सकते हैं। कंटेली कफ सिरप आपको नजदीकी मेडिकल स्टोर पे कहीं भी मिल जाएगी, नहीं तो आप इसे ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। इस सिरप को आपको खाना खाने के बाद 2 चम्मच आपको गुनगुने पानी के साथ लेना है। शाम को खाना खाने के बाद 2 चम्मच आपको गुनगुने पानी के साथ इसका सेवन करना है। इसमें जो भी औषधियां हैं वह कोई साइड इफेक्ट नहीं करेंगी। जब सांस लेने में दिक्कत आ रही है, नाक बंद हो रही है, खांसी खांसते खांसते सांस फूल रही है, उसमें भी यह रामबाण औषधि का कार्य करती है। आपका यह कफ निकालकर आपको शांति प्रदान करेगी, आपको चैन की नींद सो सकेंगे। नहीं तो खांसी की वजह से आदमी सो नहीं पाता, ना ही कुछ खा पाता है। आप एलोपैथिक दवा लेंगे तो साइड इफेक्ट करेगी, आप इस दवा का उपयोग करेंगे तो आपको ना कोई साइड इफेक्ट होगा और आपकी खांसी जड़ से समाप्त हो जाएगी। आप एलोपैथिक दवा लेते हैं तो आपकी खांसी दब जाती है, लेकिन यह आपकी खांसी को जड़ से उखाड़ फेंकेगी। धीरे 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 आपको सर्दी जुकाम, खांसी, सांस की समस्या, एलर्जी की समस्या सब में लाभ प्रदान करेगी। आप इसका उपयोग
कभी भी बिना पूछे भी कर सकते हैं, लेकिन अपनी वैद्य की सलाह जरूर लें। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।